वबरकातुहू। भाई ये हमारे पास दो और मेहमान हमारे फार्म में आ चुके हैं। ये है टर्की के दो चिक्स। ये छोटी वाली जो खामोश दिख रही है फीमेल है और ये वाला मेल है। इंशाल्लाह हम इसकी रोज़ाना अपडेट देते रहेंगे। ये इनकी फीड है, वो तो तीतर बटेर की है और ये यहाँ पर इनका पानी रखे और हम इनको इंशाल्लाह खुले में ही छोड़े। अभी देखेंगे इंशाल्लाह हर रोज़ इनकी अपडेट डालते रहेंगे। हमारे चैनल के साथ बने रहें। अल्लाह हाफिज़, अस्सलाम वालेकुम।